तीसरे नंबर च आया, ऐसन नंबर च आया था माशाल्लाह। ऐसन की एक मेडल भी लब्बा स्कूल ने ते निशान की भी हारिस की भी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करने कि ठीक ठाक हो सो, खुशबाश हो सो। वेलकम बैक टू केवी फैमिली। जिन्हें व्लॉग ना करने आगाज। मौसम आज इतना ख़राब है, इतनी ज़्यादा बारिश नहीं पई। अगले क्लिप में सकी दसा कल रात सो इतनी तूफ़ानी बारिश नहीं पई और 2 दिन सो मैं और मोहम्मद ईसा असा बीमार रहे हैं। पहला मोहम्मद ईसा बीमार रहा, उसकी काफ़ी ज़्यादा तेज़ बुखार रहा, थोड़ी जी खांसी भी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मोहम्मद ईसा ठीक हो गया, बुखार उसना उतरी गया। तो हूँ मिकी लगी गया, मिकी बहुत सख्त बुखार कलर में चढ़िया वा, नज़ला ज़ुकाम भी हो गया और गले की भी दर्द था। पर अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। तो दवाइयाँ शवाइयाँ मेडिसिन खानी पईयां, तो बस अपने काम करनी पईयां। क्योंकि जिसला बंदे की कोई बाहर चली जाना या कोई इस तरीके ना मौसमी बीमार हो जाना, तो बंदे क्या ना मैं लेटा तो फिर जिसला बंदा लेट ही रहना ना, तो फिर बंदे ना कम मलू हो जाना, फिर वो बाहर लैने ना ही नहीं किन्ना। तो इस मारे जिस चलने फिरने रह सो जैसा कि बाहर इतना अटैक नहीं करने लगा। तो लिहाजा में नाल मोहम्मद ईसा भी मारना सो उसने भी काफ़ी करनी केयर करनी, हमारी चहलकदमी लगी हुई रही। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक है, मेरी इतना बाहर ना ज़्यादा असर नहीं हुआ कि मैं लेटा मैं इस तरीके नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। भी गई थी क्योंकि बहुत ज़्यादा तूफ़ानी बारिश लहनी पई, तो हूँ कोई पता नहीं कि कदू मुरसी भी यानी इस बिजली का कोई पता नहीं। तो UPS अज चार्ज आ, सो मैं फ़ोन चार्ज लासा, पावर बैंक वाईफाई सारा कुछ मैं चार्ज लासा, क्योंकि उन्हें सुबह बगैर ध्यान गुजरना ही नहीं। इधर मेरा शहजादा बेटा जा गया। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग मेरा बेटा। मोहम्मद ईसा अल्हम्दुलिल्लाह आज बहुत ज़्यादा बेहतर है, बाहर उतरी क्या मलूता ठीक आता है। असा दो लेजी डे करने पे मोहम्मद ईसा अब जे तक बिस्तरे चा चूचने दिल नहीं करना, कोई दिल करना हमेशा तो क्या। तो हमारे बेटे आज नवा बेबी ग्रो लाया माशाल्लाह। उन तक नहीं कि बारिश थोड़ी काटो हुआ तो फिर बाहर जा कुछ नाश्ता ना किच करा, पर चांस लगने कोई नहीं कि बारिश काटो सी थोड़ा टाइम तक नहीं, नहीं तो फिर बारिश लगी जैसा बाहर बारिश खली की सी। तो मैं सोचा मैं अच्छा बाहर तक सकी दसा कि बाहर ना व्यू किया जाया सकने वो बेरा सारा सी जावा। तो इस बेरे च पानी रूरी जाना था, इतना दिसना कोई नहीं था। तकी सकने बूटे भी सारे फ्रेश हो गए। ये तो कुछ माशाल्लाह ये फुल एक सारा गुलाबा ना खिलिया न्यू माशाल्लाह। तकी सकने इतना सख्त मोले आही ना आर्टिफिशियल माशाल्लाह, इतने खूबसूरत तरीके नाल खिलिया था। इसकी खुशबू भी बहुत ज़्यादा प्यारी है, कितना खूबसूरत है माशाल्लाह। तो कनकां भी नज़र मारने माशाल्लाह, बारिशां नाल ये भी अच्छियां हुई गई, काफ़ी कद भी कदी गई। इन्हें की बारिश की सख्त ज़रूरत सी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जेरी बारिश राती और सुबह पे ना अल्हम्दुलिल्लाह इन्हें की अच्छा करी छोड़ी है। देख सकते हो नाल ही दोपहर का टाइम हो गया, नाश्ता मैं कौन सी किया क्योंकि दोपहर की रोटी का टाइम अनकरीब सा। तो अज अस खासा चूल्हे नहीं रोटी, क्योंकि अज रोटी बननी पई अंदर चूल्हे पर। तो बारिश नहीं चंब काफ़ी ज़्यादा सी, इस मारे तंदूरी पर रोटी नहीं सी पकी सकनी। तो हूँ अस चलने यकीन करो कॉमेंट्स इतने अच्छे ना कि अस हारिस बू पसंद आ मेरे फैन है तुम्हारे, फेमस बनना है ना, क्या करना है रोटी खाना है। हारिस आज स्कूल को ने गया बदल सही ऐसा तो बाजीशान ने स्कूल आज रिवॉर्ड सेरेमनी सी को ने गया तक नेस्ते आज ड्रामे कर सना, आज उन्होंने रिजल्ट निकल सन ड्रामे जैसा किता क्यों
तो असें मैंने मैं भी कर सन ड्रामे जिस मैं यूट्यूब पर इतने बंदे पसंद करने में फेमस बनना है। देखी सकने हो इस बेरे विच पानी नहीं डावियां ही खलतियां वा क्योंकि बहुत ज़्यादा तेज़ बारिश लगी हुई रही। इस साइड पर चूल्हे पर रोटी भी पकनी पई। कल हमारा पार्सल आया सी सफायर पर तो कि मैं दसनी कि मैं क्या ऑर्डर किया सी। सबसे पहला ये लॉन सूट आ 3 पीस पर्पल कलर विच देखी सकने माशाल्लाह इंतहाई खूबसूरत आ, काफ़ी डिफरेंट आ। मेरे प्रिंटेड सूट बहुत ज़्यादा अच्छे लगने खास करी गर्मियाँ ये इतना कूल लाइट कपड़ा है ना तो गर्मियाँ सही रहने। और दूसरा ये वाला सा ब्लू कलर विच ये भी 3 पीस प्रिंटेड लॉन देखी सकने हो। ये मैं सके खोली तो भी दसनी हो। जो फर्स्ट सूट आ उसने लुक कुछ इस तरीके नहीं है तो इसना अपर दुपट्टा आ ये हाँ जी इसना दुपट्टा दुपट्टे पर ए प्रिंट आ और इसके नीचे कमीज तो और ये प्रिंट है और एंड पर ये बॉर्डर भी अच्छना तो सनी अपनी मर्जी है। इसने तुसा बाजू पर बॉर्डर बनाई सकने हो या तुसा दामन पर बॉर्डर बनाओ। जिस तरह मॉडल सिर्फ बाजू पर बॉर्डर बनाया दामन पर इसको नहीं रखा हुआ। तो ये मटीरियल है कैमब्रिक मटीरियल बिचा जी। ये आ दूसरा सूट ये ब्लू वाला ये भी कैमब्रिक ट्राउज़र और लॉन प्रिंटेड शर्ट 3 पीस आ। फर्स्ट ऑफ ऑल इसने अपरली साइड पर यह कमीज़ देख सकने यह कमीज़ नेवी ब्लू और टर्कोइज ना कंट्रास्ट होया हुआ तो एंड पर बॉर्डर अगेन इट्स अप टू यू अगर तुस बाजू पर बॉर्डर बनवाओ या दामन पर। दुपट्टे ना डिज़ाइन कुछ इस तरीके नया और इसना बॉर्डर और फाइनली एक नेवी ब्लू कलर नी कैमब्रिक ट्राउज़र शलवार सब बनाई सकते हो। जेरे लॉन सूट में सकी दसे से और सकी अजय भी मिली जासन सफायर ने वेबसाइट पर डे टू डे कलेक्शन विचू। फाइनल सूट एक खद्दर वाला सूट आ देख सकते हो। इसने ये जी लुक की ये कलर में कि बुना इस लगना इसका प्रिंट भी बुना ऐसा तो देख सकते हो। ये कमीज़ इसना थोड़ा फ्लावरी प्रिंट आ तो इसना बॉर्डर कुछ इस तरीके नया पट्टा इसना देखी सकने कुछ इस तरीके ने प्रिंट नया काफ़ी अच्छा मटीरियल आ मोटा खद्दर आ सर्दियों वास्ते परफेक्ट आ और नाल ही ग्रीन खद्दरनी इसनी शलवार। ब्लॉग में बनानी सियाँ में सके कपड़े दसने से तो ऐसा आई गया था ऐसा में कि दसने वास्ते आया सा क्या दसने वास्ते आया से ऐसन तीसरे नंबर आया ऐसन नंबर आया तो माशाल्लाह ऐसन की एक मेडल भी लब्बा स्कूल ने तरफ माशाल्लाह वेल डन ऐसन। और क्या लब्बा एक पेन भी लब्बा ऐसन की प्राइज नहीं तौर पर माशाल्लाह। पार्टी की जी रही चंगी रही ड्रामा किता था ने अल्लाह कितने ड्रामे किता सने अल्लाह गुड हो गया तो जिशान को नहीं आया जा अब्बू को अल्लाह चलो चलो रोटी खाई ना Essen, Ares, Zishan. पास है ना गिफ्ट लबास पेंसिल ऐसे नहीं गिफ्ट लबा मेडल तो जिशान लबा पेन जिशान की भी हारस निका नोट की है ये निक्का या हारस ये निक्कियां चीज़ां खाना इधर छोड़ो और मिलो ना ते तू चाहे पेंसिल लबने नी मुबारक ताऊ अबू ना खलो इसके गया ही नहीं हाजी में तो गिफ्ट का आ रहा ही गया इसमें अप्रोच है ना तू ये फिर ना पैसे असा अंदर ही बैठ के मसियां तो एकदम तेज बारिश जुटी पी बदल भी गजना पिया 2 घंटे स्टॉप हो रहा तो हूँ दोबारा तेज होनी पई
सर्दी अज बहुत ज्यादा ही बदल भी गजना की सकने और नास भी शुरू होएगी वो भी एडे एडे मोटे पोले टहने ये गजना साला ये जरा सुन गजना क्या ओए ओए नीत आई गेन गर्मा गर्म चिप्स बाकी ना दियारा बस अस अंदर ही गुजारिया क्योंकि बारिश और नास मौका ही नहीं सी देने के उठी बाहर जाओ तो बस लास्ट क्लिप में सकी दसिया सा कि नास वो भी इतना मोटे पोले बरे से तो बाकी उस तो बाद नमाज पढ़ी कुरान पाक पढ़िया तो मोहम्मद ईसा भी सुता रहा तो मैं फिर पैनाडोल खादी सी क्योंकि सेहत थोड़ी डाउन हो गई सी तो बस पैनाडोल खाई मैं तो मोहम्मद ईसा सही कैसे तो थोड़ा टाइम ही पहला मैं जागी सी तो रात ने खाने वास्ते पास्ता बनाया सने तो पास्ता खाई तो मोहम्मद ईसा गया थी अपने दादी को तो बस मैं भी इस व्लॉग की इतना ही एंड कर सा तो उम्मीद है कि आज ना व्लॉग सकी पसंद आया उसी अगर वीडियो सकी पसंद आई तो फिर वीडियो की लाइक शेयर करना ना भूलें और चैनल की लाजमी सब्सक्राइब करें भाई कि अल्लाह ताला सकी खुशपाश रखन सेहत वाली ज़िंदगी दें तो मिलने अगली वीडियो अल्लाह सुनने वाला